तो कैसे आप सभी पेट लवर्स, और आप सभी का स्वागत है पेट लवर चैनल पर। आप यहाँ पर पेट्स के क्यूट क्यूट वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको पेट्स के वीडियोस देखना पसंद है तो जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर करें। अब आपको इन वीडियो के बारे में बताती हूँ। ये जो बिल्लू है ये हमारे मीनू बिल्लू के बच्चे हैं, जो कि बहुत प्यारे हैं और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। इनसे मैं बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करती हूँ, मुझे बहुत पसंद है इनके साथ खेलना। आपको भी मीनू बिल्लू के बच्चों से प्यार हो जाएगा तो जरूर वीडियो देखें। इस वीडियो में आज इन किड्स की लड़ाई के वीडियो के बारे में देखेंगे, तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं।